एक पेंसिल की मदद से ऐसी चीज बना देंगे जो आपके पास होनी ही चाहिए। बस तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले एक पेंसिल को बीच में से काट लेना है और साथ ही साथ एक शॉर्पनर की मदद से इसे आगे से छील लेंगे। अभी इतना काफी नहीं है, थोड़ा सा चाकू से भी छील लेंगे और दो इस तरह के कॉपर वायर को लेकर भी छील लेना है, जिसमें से एक वायर को पेंसिल की नोक के साथ लगाकर दूसरी को सेविंग ब्लेड के साथ लगा देना है और इसे साइड में रख 3 इस तरह की बैटरीज ले लेनी है, जिसमें से 2 बैटरीज को बराबर में लगाकर एक के इसके ऊपर सेट कर देना है। साथ ही साथ एक और इसी तरह की बैटरी भी ले लेनी है। अगर ये वाली बैटरी खराब भी है तो भी कोई दिक्कत नहीं। अब इसे प्लास या किसी भी चीज से खोलकर इसमें लगे बैटरी कनेक्टर को बाहर निकाल लेना है और इसके 2 टुकड़े बनाकर दोनों के साथ एक एक वायर को अटैच कर देना है। इसमें से रेड वाली प्लस के साथ और ब्लैक वाली माइनस के साथ लगानी है। चलो तो फिर फटाफट से दोनों को लगा देते हैं। वेल, आप लोग यकीन नहीं करोगे पर आपकी मिनी स्पॉट वेल्डिंग मशीन बनकर रेडी है, जिससे आप इजीली छोटी मोटी चीजों को वेल्ड कर सकते हो।